सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आदित्य राज और आप देख रहे हैं हाईटेक कम्युनिटी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पिछले ही वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप अपने जो वीडियो का या फिर ऑडियो का, जो वीडियो के अंदर जो ऑडियो होती है यानी कि आपकी जो आवाज़ होती है, उसके अंदर जो भी बैकग्राउंड नॉइस वगैरह रिकॉर्ड होती है यानी कि गाड़ियों की आवाज़, पंखे की आवाज़, इन सब चीज़ों को कैसे आप निकाल सकते हो लेकिन मोबाइल फ़ोन की मदद से। वो भी दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया तरीका था और उसमें भी आप प्रोफेशनल तरीके से अपना जो बैकग्राउंड नॉइस है ऑडियो का, उसको आप रिमूव कर सकते हो। लेकिन दोस्तों, मैं आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप की मदद से ये चीज़ कर सकते हो। अगर आप एक बिगिनर हो तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से करो, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा आसान है और बहुत ज़्यादा प्रोफेशनली यानी कि कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से भी बहुत ज़्यादा बढ़िया ऑडियो एडिटिंग वो चीज़ कर देती है। लेकिन जिन लोगों को सीखना है कि किस तरह से कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में भी ऑडियो को एडिट किया जाता है, उसके बैकग्राउंड नॉइस को कैसे रिमूव किया जाता है, वो लोग इस वीडियो को कंप्लीटली जरूर से देख सकते हो। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हम बढ़ते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन की तरफ। तो अब यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पे मैं आ चुका हूँ अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की जरूरत पड़ेगी जो कि है एडोब का ऑडिशन। जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये वाला सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड करना होगा। तो आप यहाँ से दोस्तों गूगल वगैरह से डाउनलोड कर सकते हो इस सॉफ्टवेयर को। तो डाउनलोड करने के बाद आपको इंस्टॉल करना है, तो आते होगा। तो इंस्टॉल करने के बाद आगे क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। और यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये वाला वीडियो मैंने रख रखा है जिसकी हम अभी ऑडियो एडिटिंग करने वाले। और ये दोस्तों वही वाला वीडियो है जो मैंने अभी अभी आपको इंट्रो में आपको बताया था कि इस वीडियो में हम क्या करने वाले। तो ये वही वाला वीडियो, ठीक है। तो इसको, इसकी जो ऑडियो है उसको मैं आपको एडिट करके बताता हूं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं एडोब का ऑडिशन जो सॉफ्टवेयर है हमारा, उसको ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पे मैं आपको फिर से वही रिकमेंड करना चाहूंगा कि अगर आप एक बिगिनर हो तो जरूर से दोस्तों आप मोबाइल फोन का ही यूज करो, क्योंकि वो बहुत ज्यादा सिंपल और ईजी है। और एक चीज दोस्तों मैं आपको जो बताना चाहूंगा, ये मैंने आपको मोबाइल फोन वाले वीडियो में भी बताया था, जो कि ये है कि जब भी आप अपने ऑडियो के रिकॉर्ड करो, तब दोस्तों आपको करना क्या है कि आपकी जो आवाज है वो बैकग्राउंड नॉइस से ज्यादा होना चाहिए, उसके दोस्तों बैकग्राउंड नॉइस के बराबर नहीं होना चाहिए, वरना आपकी ऑडियो दब जाएगी और बैकग्राउंड नॉइस का जो ऑडियो है वो रह जाएगा, ठीक है। तो अब आपको आगे क्या करना है मैं आपको बताता हूं। तो यहाँ पे सिंपली फाइल के ऊपर क्लिक कर लेना है, उसके बाद ओपन के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे, क्योंकि मैंने डेस्कटॉप पे सेव कर रखा है, तो डेस्कटॉप के ऊपर क्लिक करेंगे और इस वीडियो को सिलेक्ट करके हम यहाँ पे कर लेंगे ओपन, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पे हमारा जो ऑडियो है वो ओपन हो चुका है। और आपको दोस्तों सिर्फ यही वाला दिख रहा होगा, ये जो ग्रीन कलर का है। आपको ये वाला नहीं दिखेगा, क्योंकि इसको इनेबल करने के लिए आपको ये वाला जो चीज़ है इसको आपको इनेबल करना पड़ता है। तो आप इसको इनेबल भी कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे ये वाला छोटे छोटे जो पार्टिकल्स आप देख पा रहे हो, ये है दोस्तों हमारे बैकग्राउंड का नॉइस जो कि पूरे वीडियो में होता है। तो इसको रिमूव करने के लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको एफएक्स के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नॉइस रिडक्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद डी नॉइस का एक बटन आपको देखने को मिलता है। जैसे आप क्लिक करके यहाँ पे अप्लाई के बटन पर क्लिक करोगे, उसके बाद जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये जो बैकग्राउंड नॉइस है ये गायब हो चुका है, यानी कि आपका जो बैकग्राउंड नॉइस है वो यहाँ पे चले गया है। अब दोस्तों इतना ही काफी नहीं है, आपको कुछ चीजें और करनी होगी, क्योंकि दोस्तों अगर आप ऐसे ही एक्सपोर्ट कर दोगे तो आपकी जो ऑडियो वो खराब खराब सा लगने लगेगा। तो उसको फिक्स करने के लिए आपको एफएक्स के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद एम्पलीट्यूड एंड कंप्लीशन में जाके उसके बाद डायनेमिक्स को सिलेक्ट करके यहाँ पे आपको ये जो सेटिंग्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है, सेम टू सेम आप कर लेना। उसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई के बटन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हमारा जो ऑडियो है वो तैयार हो चुका है। आपको सिंपली दोस्तों यहाँ पे फाइल के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद सेव के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप ओके के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो ये वाला फाइल जो है दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो, क्योंकि डेस्कटॉप पे सेव कर रखा था तो ये डेस्कटॉप पे सेव हो चुका है। आप चाहो तो इसको डिलीट कर सकते हो, इसकी जरूरत नहीं है हमें, ठीक है। तो ये दोनों फाइल है, लेकिन ये अभी अलग अलग है, इसको आपको मिक्स करना होगा, यानी कि ज्वाइन करना होगा, ठीक है। तो ज्वाइन करने के लिए दोस्तों आपको कोई भी सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हो जो कि वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर हो। यहाँ पे मैं प्रीमियर प्रो का यूज कर रहा हूँ, आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हो, चाहे वो फिल्मोरा का हो, चाहे प्रीमियर प्रो हो, चाहे वो काइन मास्टर हो। आप अपने मोबाइल फोन की मदद से भी कर सकते हो। इवन अभी भी मैं आपको कह रहा हूँ कि आप मोबाइल फोन की मदद से बहुत ज्यादा आसानी के साथ कर सकते हो, लेकिन अगर आप सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को जरूर से देखना। तो यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक प्रोजेक्ट को मैं बना लेता हूँ जल्दी से। उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, हमारा जो ऑडियो और जो वीडियो है उसको मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं दोनों फाइल्स को यहाँ पे ला लेता हूँ। तो हमारे जो दोनों फाइल्स है वो यहाँ पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे मैं वीडियो को यहाँ पे ला लेता हूँ, और ये जो ऑडियो हमने एडिट किया था वो ये वाला है, तो इसको भी मैं यहाँ पे ला लेता हूँ।
और जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे दो दो ऑडियो है, क्योंकि दोस्तों ये हमने एडिट किया था और ये पहले का ऑडियो है, ठीक है। तो पहले वाला ऑडियो जो है इसको हम कर लेंगे डिलीट, ठीक है। तो डिलीट करने के बाद अगर आप कुछ एडिटिंग करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों ये जैसे कि आप देखो ये ज्वाइन हो चुका है। अब आपको सिंपली यहाँ पे एक्सपोर्ट के बटन पर क्लिक करके आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज के जो वीडियो थे पसंद, और पसंद है तो इसको लाइक जरूर से कर देना, और आगे आने वाले समय में काफी सारे वीडियोस अपलोड करने वाले, तो उनको देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। सो गाइस आज के समय बस इतना है, मैं तो आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।